आ रही हो? कौन सी टॉफी है? ये वाली नहीं, कंपनी कौन सी है? आम वाली है तो आम वाली टॉफी खाती हो भाई? लो मन नहीं है, मीठा मीठा खा खा के हो गई। लो मन टॉफी। नहीं, वो मोबाइल देख रही, मोबाइल की शौकीन है। पापा जैसे मोबाइल पढ़ के देखिए हाँ। तो जाके पेटे में बैठ के देखेगी अपना। मोबाइल आज परे परे सवेरे देखा तो रहा तो अपना जाके पेटे में पड़ रहे, हम चाय बना रहे, कह रहे हटाओ। हमने कहा हम का करिए हटाओ। हम कहा तुम मोबाइल धर दो, खुदे उतार के चली जाओ। और जैसे मोबाइल धरते तैसे चली गई।